बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त बना रहा हूँ अपने बर्ड्स के लिए सॉफ्ट फूड। क्या चीज़ें मैं यूज़ कर रहा हूँ मैं आपसे शेयर करूँगा। ये है बन, जिसके वज़न है तकरीबन 400 ग्राम एक पैक। साथ में ये फ्रेश गाजर, उबले हुए अंडे, और जो मेन चीज़ है वो है डेली नेचर का ब्रीड का सप्लीमेंट। किस तरह यूज़ करते हैं वो मैं आगे आपको बता। कंपनी के इंस्ट्रक्शन के मुताबिक 100 ग्राम फूड में 5 ग्राम ऐड करना पड़ता है। ये है ड्राई मील वॉर्म, जो कि बहुत हेल्दी है, प्रोटीन से भरा हुआ है। तकरीबन ये भी मैं इसमें कुछ मिकदार में लाऊंगा। समुद्री झाग थोड़ा सा ऐड करेंगे इसमें, 2 से 3 चम्मच, क्योंकि मैं 1 किलो फूड बना रहा हूँ। 1 किलो फूड में मैंने डेली न्यूट्रिय तकरीबन 50 ग्राम ऐड कर चुका हूँ। और ये इस वक्त देख रहे हैं कि इसमें मिक्स करना है। अब ये मैं मिक्स कर रहा हूँ। इसको मिक्स करने के बाद इसको सर्व करूँगा। आप देख रहे हो अगली स्क्रीन में कि थोड़े थोड़ी मिकदार में तकरीबन मैं इसमें ऐड कर चुका हूँ सब के लिए, क्योंकि मेरे पास